अरे भाई भाई भाई, इतने सारे गाड़ियों में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सा गाड़ी चोर चुरा कर ले जा रहा है। लेकिन फिर भी देखते हैं मैं पहचान पाता हूं या नहीं। मुझे तो लगता है यही गाड़ी को चोर ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और 5 सच्चे मित्र को शेयर कर दो और जाते जाते कमेंट में अपना नाम लिख दो। ये तो सच में यही गाड़ी थी और इसका तो चिथड़े उड़ गया।